दिक्कत हुआ काम में काम को फिर जमा करे हुए हम पैदा लाते ठीक है यार पेट्रोल पंप लेके जाओ इधर के पेट्रोल पंप इधर चला इधर एक दिखा दे आपको तो काम करने वाले हैं ना जो मेरा से 5 मिनट का तो यहाँ एक दिन आना दिक्कत होगा तो काम इधर ही लेगा फिर 5 मिनट